हेलो एवरीवन, सभी को नमस्कार। और आ चुका है क्लर्क परीक्षा के लिए जो टाइपिंग होनी है उसको लेकर के आज आयोग ने जारी कर दिया है। देखिए ऊपर लिखा है कि एतत् सूचित किया जाता है कनिष्ठ सहायक परीक्षा 2022 हेतु विज्ञापन दिनांक 30 नवंबर 2022 के सापेक्ष दिनांक 5 मार्च 2023 को संपन्न लिखित परीक्षा वस्तुनिष्ठ प्रकार के परीक्षा परिणाम जो कि 4 मई 2023 को इसका परिणाम घोषित हो चुका है। उक्तांत यानी कि उस समय लिखित परीक्षा में सफल घोषित अभ्यर्थियों से पदवार ऑनलाइन वरीयता हेतु यानी ऑनलाइन प्रेफरेंस भरनी है आपको। इसके लिए आयोग के द्वारा एक लिंक दिया गया है और साथ में उक्त परीक्षा में सफल घोषित अभ्यर्थियों की टंकण यानी कि जो अनिवार्य परीक्षा होती है हिंदी टाइपिंग की टंकण हिंदी अनिवार्य और अंग्रेजी टंकण साथ में कंप्यूटर संचालन के आधारभूत ज्ञान की व्यवहारिक परीक्षा 1/6/2023 से 13/6/2023 तक शुरू होगी ज्ञानोदय लैब में। यानी कि आपके 1 जून से आपकी कंप्यूटर यानी टाइपिंग टेस्ट क्लर्क वालों के स्टार्ट हो जाएंगे और 13 जून तक चलेंगे। इसके लिए आपको दोबारा से प्रवेश पत्र डाउनलोड करना है। वो आपको 22 जो भी सफल अभ्यर्थी हैं उनके 22 मई से आप आयोग की वेबसाइट पर जा कर के डाउनलोड कर लेंगे प्रवेश पत्र को। और सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। अच्छी खबर है कि यूकेपीएससी स्पीड फास्ट मोड में चल रहा है, यानी कि ये भर्ती भी अब जल्दी ही संपन्न हो जाएगी। तो चलिए सभी को नमस्कार और ज़रूर से आप अपनी क्लर्क की परीक्षा की तैयारी करें, अपनी जो टाइपिंग स्पीड है इसे बढ़ाएं। टेक केयर, बाय बाय।